गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं सौरभ। सो गाइस, आज हम करने वाले हैं एक बजट लैपटॉप के अनबॉक्सिंग, जिसका नाम है iLab ZR। तो इसका प्राइस मैं बाद में बताऊंगा, पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। पहले इसको खोल देता हूं। पहले ये लैपटॉप है, इसको साइड में रख देता हूं। उसके बाद इसमें थोड़ा यूज़र गाइड है, यूज़र गाइड है, इसके साइड में रख देता हूँ। ये सब चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर है चार्जर, चार्जर साइड में रख देता हूँ। यूज़र गाइड कुछ से ये रहा हमारा लैपटॉप। इंच का डिस्प्ले है, HD इंटेल क्वाड कोर प्रोसेसर है। इसमें 2GB DDR रैम, 32GB स्टोरेज। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 10 होम। और अब इसका प्राइस वगैरह सब कुछ देखते हैं। तो ये पर देख सकते हैं इसका डिस्प्ले 14 इंच का है, 920 और 1080 रेजोल्यूशन। कैमरा है 0.3 MP मेगापिक्सल। स्टोरेज देख सकती है 32GB स्टोरेज है इसका। नेटवर्क देख सकते हैं आप लोग, वायरलेस कनेक्शन। बैटरी 10,000 mAh का बैटरी है। प्रोसेसर देख सकते हैं आप लोग, रैम सब कुछ दिया हुआ है इसमें। तो गाइस, इसका प्राइस है सिर्फ 16,500 रुपीज़। जैसे कि एक मोबाइल खरीदने गया और एक लैपटॉप लेकर आया। सो गाइस, इसमें हम कुछ दिन बाद और एक वीडियो बनाएंगे कि ये कैसे चलता है। मुझे लगता है ये अच्छी चलेगा। सो गाइस, आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। ओके गाइस, तब तक के लिए गुड बाय।